हेलो फ्रेंड्स, हेल्थ एंड गुड न्यूट्रिशन कॉर्नर में आपका बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सब? मैं आशा करती हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे। कमेंट सेक्शन में कमेंट कर ज़रूर बताएं। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सूखी खांसी की कि सर्दियों के मौसम के आते ही लोगों को सूखी खांसी की समस्या पैदा हो जाती है कि किन आयुर्वेदिक तरीकों को अपनाकर या घरेलू नुस्खों को अपनाकर हम सूखी खांसी से जल्द आराम पा सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो में सूखी खांसी को दूर करने के घरेलू और आयुर्वेदिक उपचार बताएंगे। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ बेल आइकन को दबाएं, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आगे आने वाली वीडियोस की सारी नोटिफिकेशंस आप तक सबसे पहले पहुंच सके। साथ ही वीडियो आपको अच्छी लगती है तो इसे लाइक और शेयर भी करें। वीडियो स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं सूखी खांसी के उपचारों की। सर्दियों में सर्दी और जुकाम का होना एक आम बात है, लेकिन ज़्यादातर लोग इस मौसम के आते ही सूखी खांसी की समस्या से परेशान होने लगते हैं। सूखी खांसी को ड्राई कफ भी कहा जाता है। वहीं सूखी खांसी की समस्या से पीछा छुड़ाना आसान बात नहीं है, लेकिन आयुर्वेदिक तरीकों से सूखी खांसी से जल्दी आराम मिल सकता है। ऐसे में आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। हम आपको इस वीडियो में सूखी खांसी से छुटकारा पाने के उपाय बताने जा रहे हैं। चलिए तो फ्रेंड्स, बात करते हैं उन तरीकों की, उन उपचारों की जो आप घर पर अपनाकर सूखी खांसी से छुटकारा पा सकते हैं। ध्यान से सुनिएगा। पहला है, सूखी खांसी को ठीक करने के लिए सबसे पहले आपको क्या क्या सामग्री चाहिएगी। पहले शहद, अदरक और मुलैठी, ये तीनों चीज़ें हर घर की रसोई में होती हैं। अगर नहीं भी हैं तो ये आपको मार्केट से आसानी से मिल जाएंगी। इन तीनों चीज़ों में हीलिंग प्रॉपर्टीज़ मौजूद होती हैं। ये आपकी खांसी ठीक करने के साथ आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करने में भी मदद करती हैं। सूखी खांसी ठीक करने के लिए आपको 1 चम्मच शहद और 1 चम्मच अदरक का रस चाहिए होगा। इन दोनों को मिलाकर आप इनका सेवन करें। इसके बाद अपने मुंह में मुलैठी की छोटी सी डंडी रख लें। करने से आपका गला नहीं दुखेगा। मुलैठी सूखे गले और खराश से राहत दिलाने का काम करती है। तीसरा है, सूखी खांसी ठीक करने के लिए 2 चम्मच शहद को आधे गिलास गुनगुने पानी में मिलाकर पिएं। रोज़ाना इस तरह से शहद खाने से आपको सूखी खांसी में आराम मिलेगा। चौथा है फ्रेंड्स, पीपल की गांठ को पीसकर उसमें 1 चम्मच शहद मिलाकर रख लें और इसका सेवन करें। ऐसा रोज़ाना करने से, इसका सेवन करने से कुछ ही दिनों में आपकी सूखी खांसी ठीक होने लगेगी। पांचवा है, अदरक की एक गांठ को कूटकर उसमें 1 चुटकी नमक मिला लें और दांत के नीचे दबा लें। इसके बाद आप इसको चूसते और हल्का हल्का चबाते रहें। ध्यान रहे कि आपको इसे निगलना नहीं है। अब इसमें से जो रस निकलेगा उसे आप अपने गले से नीचे उतरने दें। यह आपको थोड़ा सा तीखा लगेगा, लेकिन इसी से आपकी सूखी खांसी ठीक होगी। इसलिए 5 मिनट तक उसे आप अपने मुंह में ही रहने दें और फिर इसे थूक दें। इसके बाद कुल्ला कर लें। तो फ्रेंड्स, ये थे वह 5 फ़ायदेमंद उपाय जिन्हें आप घर पर कर ही ये थे वह 5 घरेलू उपाय जिनको अपनाकर आप अपनी पुरानी से पुरानी खांसी या फिर सूखी खांसी से निजात पा सकते हैं। आशा है आपके लिए यह जानकारी हेल्पफुल रही होगी। तो वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक करना बिल्कुल ना भूलें।